नमस्कार प्यारे बच्चों आज हम करेंगे आपकी वर्कशीट नंबर 87। ये बच्चों आपकी इंग्लिश की वर्कशीट है और क्लास फर्स्ट के लिए है। तो यहाँ पे अपना सेक्शन भरोगे और ये डेट अपनी कॉपी में लिखोगे। यहाँ पे आपका नाम और यहाँ पे आपके टीचर का नाम भरा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। हेलो चिल्ड्रन, होप यू आर ऑल कीपिंग वेल एंड आर सेफ एंड साउंड। तो आशा है बच्चों आप सभी अपने घर पर सही होंगे, सुरक्षित होंगे और अपने आप को अच्छे से रख रहे होंगे। तो देखो बच्चों, पहला क्वेश्चन है आज हमारा, लेट अस रीड अलाउड द नेम्स ऑफ सम बर्ड्स विद द हेल्प ऑफ पिक्चर गिवन बिलो। आपको बच्चों नीचे कुछ बर्ड्स यानी कि पक्षियों की चित्र जो है दी है, पिक्चर जो है दी गई है। आपको इनका नाम जोर से बोलना है, ठीक है, हिंदी में भी और इंग्लिश में। जैसे कि बच्चों पहला चित्र किसका है, पहचानो इसको, यह है तोता। तोता, और तोते को बच्चों हम इंग्लिश में बोलते हैं पैरट। पैरट। नेक्स्ट बच्चों ये है कोआ, है ना, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं क्रो। क्रो। नेक्स्ट बच्चों ये पिक्चर है मोर। इसके बच्चों मोर की, और मोर को इंग्लिश में बोलते हैं पीकॉक। पीकॉक। नेक्स्ट बच्चों ये क्या है, ये है चिड़िया, और चिड़िया को इंग्लिश में बोलते हैं स्पैरो। स्पैरो। नेक्स्ट बच्चों ये पिक्चर किसकी है, ये है कबूतर, और कबूतर को इंग्लिश में बोलते हैं पिजन। पिजन। नेक्स्ट बच्चों ये है किसकी पिक्चर, ये है उल्लू। उल्लू को इंग्लिश में बोलते हैं आउल, ठीक है, आउल। तो इस प्रकार आप ये जो बर्ड्स के नेम हैं इनको जोर जोर से बोलोगे और इन्हें अपनी कॉपी में भी लिख लोगे। आगे बढ़ते हैं। आगे बच्चों है क्वेश्चन नंबर 2। बोला गया है मैच द बर्ड्स विद देयर शैडोज गिवन बिलो। नीचे बच्चों कुछ पक्षियों की परछाई आपको दी गई है। शैडो मतलब क्या होता है, परछाई। और परछाई क्या होती है बच्चों, आपको पता होगा, जब हम बच्चों लाइट के सामने खड़े होते हैं तो हमारे अपोजिट में बच्चों परछाई बनती है हमारी, है ना। जैसा हम दिखते हैं वैसी हमारी परछाई दिखती है, ठीक है। वन हैज बीन डन फॉर यू। एक क्वेश्चन जो आपको करके बताया गया कि ये क्वेश्चन आपको कैसे करना है। जैसे बच्चों यहाँ पे क्या है, ये है बत्तख, ठीक है, और जो बत्तख है बच्चों उसकी जो परछाई कौन सी है, ये रही, तो इसको इससे मिला दिया गया है। ये क्या है बच्चों, ये है मुर्गी या फिर मुर्गा, ठीक है। तो इसकी परछाई कहाँ पे है, देखो ये रही, तो हम इसको इससे मिला देंगे इस प्रकार। नेक्स्ट बच्चों ये है चिड़िया, तो चिड़िया की परछाई कहाँ पे है, तो ये रही, इसको इससे मिला देंगे। ये है मोर, तो मोर की परछाई से मिला देंगे। ये है उल्लू यानी कि आउल, तो इसको हम इससे मिला देंगे। फिर बच्चों है, देखो ये चूजा है बच्चों बत्तख का, ठीक है, तो इसको हम इससे मिला देंगे, ये रही इसकी परछाई। इस प्रकार से आप ये क्वेश्चन कर लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बच्चों क्वेश्चन नंबर 3 है, आइडेंटिफाई द बर्ड्स, राइट देयर नेम्स इन द गिवन स्पेस फ्रॉम द हेल्प बॉक्स एंड कलर इट। आपको बच्चों नीचे कुछ बर्ड्स के नेम जो है आपको लिखने हैं, ठीक है, और कैसे लिखोगे, आप चित्रों को पहचानोगे और जो हिंट बॉक्स दिया गया है इनमें इनके नाम भी दिए गए हैं, तो इसमें से छाट के आपको यहाँ पे लिखना है और इनमें रंग भी भरना है। तो देखो सबसे पहले बच्चों ये किसकी पिक्चर है, ये है चिड़िया। तो अभी मैंने बताया था चिड़िया को हम इंग्लिश में बोलते हैं स्पैरो। क्या बोलते हैं, स्पैरो। तो हम ये यहाँ पे लिख लेंगे इस प्रकार से, ठीक है, स्पैरो। फिर बच्चों ये है उल्लू। उल्लू को हमने पढ़ा अभी, क्या बोलते हैं, आउल, ठीक है, तो इसको हम यहाँ पे लिख देंगे। आपको बच्चों रंग भी भरना है इनमें, ठीक है। ये है बच्चों तोता, और तोता को हम इंग्लिश में बोलते हैं पैरट, तो ये हम यहाँ पे लिख देंगे पैरट। फिर बच्चों ये क्या है, ये है मुर्गा, और मुर्गे को इंग्लिश में बोलते हैं हम कोक, तो ये हम यहाँ पे लिख देंगे कोक। फिर बच्चों ये है मोर। मोर को इंग्लिश में बोलते हैं पिकॉक, तो ये हम यहाँ पे लिख देंगे इस प्रकार। और आप बच्चों इनमें रंग जो है अपनी मर्जी से भर लोगे।
आगे बच्चों ये आपके टीचर के लिए है और ये आपके अभिभावकों के लिए सुझाव है कि बच्चों के साथ पक्षियों के बारे में चर्चा करें और उन्हें पक्षियों का ध्यान रखने के लिए प्रेरित करें। तो प्यारे बच्चों, आपको पक्षियों का ध्यान रखना है और कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि आपको कौन सा पक्षी जो है अच्छा लगता है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, फिर कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।